नमस्कार दोस्तों, मैं सतीश कुमार आज आपको दिखाने जा रहा हूं IFB कंपनी का सोलो माइक्रोवेव ओवन जो आता है वाइट और ब्लैक कलर के अंदर। इस माइक्रोवेव के अंदर आप वेट डिफ्रॉस्टिंग कर सकते हैं, पत्तेदार सब्जियां बना सकते हैं, चाय बना सकते हैं, चावल बना सकते हैं और कोई भी चीज़ बॉईल कर सकते हैं। वारंटी की बात करते हैं तो 3 साल की वारंटी जो रहेगी पीस ऑफ माइंड, कैविटी और मैग्नेट्रॉन पर, 1 ईयर कंप्लीट वारंटी, 6 साल की पार्ट्स फोर्स वारंटी रहेगी। इस माइक्रोवेव के अंदर 5 पावर लेवल रहेंगे और टाइम की बात करें तो 1 मिनट से लेकर 35 मिनट तक का टाइम दिया गया है। और ये माइक्रोवेव ओवन मिलेगा आपको ऑनलाइन से सस्ता। और बेहतर जानकारी के लिए आज विजिट करें पाल एंड कंपनी, हुडा कॉम्प्लेक्स, रोहतक। नमस्कार।